बर्ड की आवाज़ है। हेलो एवरीवन, फिर से स्वागत है आप लोगों का मेरे मोटो ब्लॉग पे। और अभी मैं निकल गया हूँ दोबारा से। कुछ नहीं छोटा। और आज अभी मैं अपने छोटे के साथ आया हूँ ब्लॉग बनाने। ये काव भी है ना, काव ही सब। क्या ढूंढ रही है? खाना ढूंढ रही है काव? अच्छा, इधर भी आ रही है। ये काव रही है ना, यहाँ भी आ रही है। कौन सा खेल रहे हैं? अभी शाम हो गया ना, ये अभी शाम हो गया ना। कौन रनिंग कर रहे हैं वो लोग ना? तू तो देख ही रहा था मुझे ना, वो तो मुझे देख ही रहा था। हम लोग घूम रहे हैं। अभी घर नहीं जा रहा हूँ। क्यों, घर चलना है क्या? अभी क्या करना है बताओ मुझे। किधर चलना है आपको? किधर चलना है?